हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीतू। रेसिपी किचन विद नीतू में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई फ्रेंड। इस रेसिपी को बनाने में हमने बस 1 कप गेहूं के आटे का यूज़ किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बनकर के रेडी हो जाता है। तो इस नाश्ते में आपको कचौड़ी, पकौड़ी, समोसा तीनों का स्वाद मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड, इस टेस्टी नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके लिए आटा रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ हम 1 कप गेहूं के आटे का यूज़ करेंगे। तो गेहूं के आटे को आप छान लीजिएगा, फिर यूज कीजिएगा। तो साथ में इसमें 2 चम्मच सूजी डाल देंगे। इसको डालने से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बन के रेडी होगा। साथ में लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी फ्रेश हरा धनिया। और इनको डालने के बाद अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें 2 चम्मच के लगभग ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब हम इन्हें पहले थोड़ा सा हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हाथों से मिक्स करने में थोड़ा सा इजी होता है। तो इन्हें हम अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा सा मिक्सचर हम बाउल में निकाल लेंगे। 4 बड़े चम्मच के लगभग हम इसमें मिक्सचर निकाल लेंगे। इनका यूज़ हम बाद में करेंगे, इन्हें साइड में रख देते हैं। दूसरी तरफ इसमें थोड़ा सा पानी डालते हुए आटे को अच्छे से गूंथ लेंगे। तो इसका आटा हमें रोटी के आटे से थोड़ा सख्त रखना है, थोड़ा टाइट रखना है फ्रेंड। तो इसी तरीके से हम इसको आटे को अच्छे से गूंथ लेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, आटा बहुत ही अच्छे से हमने इसको गूंथ के रेडी कर लिया है। तो हमने इसे थोड़ा सा टाइट रखा है फ्रेंड। तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें एक प्लेट से कवर करके थोड़ी देर के लिए रख देते ताकि जो आटा अच्छे से सेट हो। दूसरी तरफ हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो यहाँ फ्रेंड हमने बॉयल किए हुए आलू ले लिए। अब आलू को इस छोटे से ग्रेटर से हम इसे ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं, पर हम ग्रेटर से जब इसे ग्रेट करेंगे तो जो स्टफिंग इसकी हम रेडी करेंगे फ्रेंड, उसमें बड़े पीसेस बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। तो इसे हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इसी तरीके से हम फ्रेंड सभी आलू को अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं। तो यहाँ हमने आलू को फ्रेंड अच्छे से ग्रेट कर लिया। अब इसमें मसाले ऐड कर देंगे, भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अब साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और इसमें चटपटा बनाने के लिए इसमें चाट मसाला, साथ में इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसमें थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया डाल करके इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं फ्रेंड। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी नहीं पसंद है फ्रेंड तो आप हरी मिर्च को स्किप कर दीजिएगा। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हम। तो फ्रेंड, ये जो नाश्ता होता है बहुत ही ज़्यादा चटपटा, बहुत ही टेस्टी बनके रेडी होता है। तो स्टफिंग बिल्कुल रेडी हो गई है। तो दूसरी तरफ हम यहाँ आटे को चेक कर लेते हैं। जो आटा हमने गूंथ के रखा था काफ़ी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम क्या करें, इनके 2 पार्ट अच्छे से कर लेते हैं। अब हम चलते फ्रेंड इसके नाश्ता बनाने के प्रोसेस में। तो इन्हें हम साइड में रख देंगे और इसे अच्छे से पहले एक बार स्मूथ कर लेते हैं हम इसे। तो अब हम इसे ऐसी बड़ी सी इसकी लोई ऐसे बना लेंगे, ये देखिए। और इसे थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे और इस पे सूखा आटा डस्ट करके हम इसे रोटी जैसे बेल लेंगे। तो इस तरीके से हमें इसे रोटी जैसे बेल लेना है। तो इस तरीके से हम इसे बेलते जाएंगे। इसे हमें मीडियम साइज ही फ्रेंड रखना, ना ही ज़्यादा आपको मोटा रखना और ना ही ज़्यादा फ्रेंड आपको पतला रखना। तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसे किस तरीके से आपको बनाना। तो ऐसे ही आपको फ्रेंड इसकी थिकनेस रखनी है। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं, इसे रेक्टेंगल साइज में कट कर लेंगे हम। तो फ्रेंड, आप जैसा भी इसे कट करना चाहते हैं उसे वैसा शेप दे सकते हैं। तो थोड़ा हम इसे रेक्टेंगल साइज में कट कर लेंगे, ये देखिए। तो ये देखिए हमने यहाँ इसे कट कर लिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, आलू की जो स्टफिंग रेडी की थी इसको इसमें फिल करेंगे। तो थोड़ी सी स्टफिंग इसमें डाल देंगे इस तरीके से और इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, इस पे फैला देंगे हम पूरे में। अगर फ्रेंड आपको आलू नहीं पसंद है, आलू खाना अवॉइड करते हैं, तो आप इसकी जगह वेजिटेबल को छोटे छोटे पीसेस में कट करके आप उसकी स्टफिंग भी इसमें डाल सकते हैं। तो अगर फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा और चटपटा बनाना है तो थोड़ा सा इसमें धनिया मिर्चा की चटनी भी आप डाल के अच्छे से इस पर फैला दीजिएगा।
तो अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे। थोड़ा सा आपको प्रेस करना है इस तरीके से हाथों से, ताकि इसमें एयर बिल्कुल भी ना बने। तो इस तरीके से टाइटली आपको इसे फोल्ड करते जाना है। तो इस तरीके से ये देखिए फ्रेंड, हमने इन्हें फोल्ड कर दिया। ये देखिए थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस कर देंगे ताकि बिल्कुल भी खुले ना, इस तरीके से। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी हो गया। थोड़ा सा ऐसे प्रेस करते हुए इसको थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे हम, और इसे चाकू की सहायता से हम इसे कट कर लेते हैं। तो हम इसे फ्रेंड थोड़ा सा पतला ही कट करेंगे, इस तरीके से इसे कट करना है। तो ये देखिए ये बिल्कुल रेडी हो गया। मैं आपको इसे बता देती हूँ इसे कैसे बनाना है। तो एक पीसेस आप लीजिएगा, हाथों से इसे थोड़ा सा फ्लैट कीजिएगा इस तरीके से। तो ये बिल्कुल रेडी हो गया फ्रेंड, देख सकते हैं। इसी तरीके से आपको इसे बना लेने हैं। तो एक मैं आपको और बना के दिखा देती हूँ। इस तरीके से आपको फ्लैट करना है, ये देखिए। तो ये नाश्ता बिल्कुल रेडी है। तो इसी तरीके से हम सभी को बना करके, ये देखिए फ्रेंड, हमने रेडी कर लिया है। तो अब इसके लिए बैटर रेडी कर लेते। तो ये देखिए फ्रेंड, जो गेहूं के आटे का मिक्सचर था हमने बाउल में निकाला था। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका अच्छा सा बैटर रेडी कर लेते हैं हम। तो इस तरीके से हम इसका इस तरीके से बैटर रेडी कर लेंगे। तो अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे ताकि इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो हमें इसमें बेसन का यूज नहीं करना। आज ये नाश्ता पूरा गेहूं के आटे से बना रहे। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे फ्रेंड। जो हमने इसका बैटर रेडी किया था, पानी का यूज किया था, तो नमक फ्रेंड कम हो जाएगा। अब इसमें डाल देंगे फ्रेंड, ये इस तरीके से आपको बनाना है नाश्ता। तो इसको हमने इसमें एक पीसेस डाल दिया है और इसे आपको इसमें डिप करना है और इसे चम्मच से साइड कर देना ताकि जो भी पार्ट एक्स्ट्रा लगा हो इसमें घोल वो हट जाए। तो अब हम इसमें पैन में इसको डाल देंगे। ऑयल पहले से हीट होने के लिए पैन में रख दिया था फ्रेंड। तो इस तरीके से सभी पीसेस को हम इसमें डाल देंगे। इसको हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। तो जब फ्रेंड एक तरफ से अच्छा सा सीख जाए, फ्राई हो जाए, तभी आप इसे एक साइड से पलटिएगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा से इस पर कलर आने लगा फ्रेंड। इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना फ्राई कीजिएगा, नहीं तो ये अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे आप इसे फ्राई करेंगे, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा फ्रेंड ये नाश्ता। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर सा इस पर कलर आ गया, बहुत ही क्रिस्पी हो गया। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से इसमें निकाल लेंगे ताकि जो ऑयल है अच्छे से छन जाए। ये बिल्कुल रेडी हो गया फ्रेंड। तो अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी ये नाश्ता बनकर के रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी कैसी लगी? रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप इसे फ्रेंड किसी भी चटनी के साथ इस नाश्ते को खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है फ्रेंड ये नाश्ता। तो आप इस नाश्ते को जिन्हें भी खिलाएंगे उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि आपने इसे गेहूं के आटे से बनाया है फ्रेंड। तो फ्रेंड, आपको ये रेसिपी पसंद आ रही हो तो आप इसे घर पे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसी मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं फ्रेंड एक और नई रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।